Morning बच्चों, welcome to your science class. Now today we have to start your lesson number 3, domestic animals. बच्चों, ये एनिमल्स वो होते हैं जिन्हें हम हमारे पर्सनल यूज़ के लिए भी यूज़ करते हैं, जिन्हें हम घर में पाल कर रखते हैं, वो होते हैं डोमेस्टिक एनिमल्स. बच्चों, डोमेस्टिक एनिमल्स वो होते हैं जिन एनिमल्स से बच्चों हमें अर्निंग भी होती है और हमें उसके फ़ायदे भी मिलते हैं. जैसे बच्चों डेयरी प्रोडक्ट के लिए हम काऊ और बफेलो का मिल्क यूज़ करते हैं, और बर्ड्स में बच्चों हैन है बच्चों, इनके एग्स जो है बच्चों वो हमें खाने के लिए यूज़ होते हैं. और बच्चों हॉर्स और डोंकी जो है वो हमें सामान कैरी करने के लिए यूज़ में आते हैं. So let's start these lessons reading. So everyone open your page and open the 132 page number. Let's start the reading. We keep some animals at our homes for farms. बच्चों ऐसे कुछ एनिमल्स है जिन्हें हम हमारे घर में रखकर जिनकी हम फार्मिंग के लिए यूज़ करते हैं. These are called डोमेस्टिक एनिमल्स. और बच्चों उन एनिमल्स को डोमेस्टिक एनिमल्स कहते हैं. वी टेक स्पेशल केयर ऑफ दीज एनिमल्स. और बच्चों हमें उन एनिमल्स का स्पेशल ध्यान रखना पड़ता है. दे आर यूजफुल इन मेनी वेज. और ये एनिमल्स बच्चों हमें हमारे बहुत सारे कामों में यूज़ आते हैं. फर्स्ट है बच्चों मिल्क यानी दूध के लिए. Animals like cow, goat and buffalo gives us milk to drink. देखिए बच्चों आपको यहाँ पर इनके पिक्चर्स भी दिए गए हैं. काऊ, गोट और बफेलो ये एनिमल्स बच्चों हमें दूध देते हैं और हमें वो दूध पीने के लिए यूज़ होता है. मिल्क इज़ गुड फॉर हेल्थ. और बच्चों हेल्थ के लिए हमारी दूध जो है बहुत अच्छा होता है, इससे हमें बहुत प्रोटीन मिलता है. We use milk to make many things. Milk is good for health. We use milk to many things. और बच्चों दूध से बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं और वो हमारे बहुत सारे काम में आते हैं. सबसे पहले है देखिए बच्चों आपको पिक्चर दिया गया है मिल्क यानी दूध का. फिर बच्चों दूध से ही बटर बनता है जो हम ब्रेड में लगा कर खाते हैं. फिर कर्ड है बच्चों, दूध से ही बच्चों हम कर्ड यानी दही जमाते हैं. देन चीज़ भी बनता है बच्चों, और आइसक्रीम भी दूध से ही बनती है. आई होप बच्चों ये सारी चीज़ें आपकी भी बहुत फेवरेट होगी. सम एनिमल्स लाइक द hen एंड डक्स गिव अस एग. और बच्चों उनमें से कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो हमें एग्स देते हैं, जैसे हैन और डक की पिक्चर आपको यहाँ पर दी गई है. सम ऑफ यूज अस ईट एग. और बच्चों हमें उनके एग जो है वो खाने के लिए काम में आते. और बच्चों हम में से कुछ लोग एग्स भी खाते हैं. देन नेक्स्ट सम एनिमल्स लाइक द हैन, गोट, क्रैब, prawns and fish gives us flesh or meat. We cook their flesh to eat. और बच्चों जो नॉन वेजिटेरियन होता है उन्हें इन्हीं एनिमल्स में से फ्लैश और मीट मिलता है जिन्हें वो लोग पकाकर खाते हैं. देखिए बच्चों आपको उन एनिमल्स के यहाँ पर पिक्चर भी दिए गए हैं, जैसे फिश है, ये प्रॉन है, ये क्रैब यानी खेकड़ा है, हैन और गोट है. Then, according to current scientific research, flesh and eggs are harmful to eat. और बच्चों जो करंट में साइंटिफिक रिसर्च हुआ था उसमें ऐसा बताया गया है कि फ्लैश और एग्स जो होते हैं बच्चों वो हार्मफुल होते हैं, खतरनाक होते हैं खाने के लिए. They cause severe disease and pollute air. बच्चों इन्हें खाने से हमें बहुत सारी बीमारियां भी हो सकती हैं और ये हवा में भी पॉल्यूशन हो जाता है. देन नेक्स्ट है बच्चों पैराग्राफ आपको सिल्क, वूल, हनी एंड वैक्स वाला. सिल्कन क्लॉथ्स आर यूज इन समर. और बच्चों जो सिल्क के क्लॉथ्स रहते हैं, कपड़े रहते हैं, वो हम गर्मी में यूज़ करते हैं. We get silk from silkworms.
और बच्चों हमें सिल्क जो है वो सिल्क वर्म से मिलते हैं। वुलन क्लॉथ्स आर यूज इन विंटर, और बच्चों जो वुलन्स के कपड़े रहते हैं, गर्म कपड़े रहते हैं, वो हम ठंड के दिनों में यूज करते हैं। वी गेट वुल फ्रॉम शिप्स हेयर, और बच्चों हमें जो वुल है वो, ये देखिए आपको शीप दिख रही है, इसके हेयर से हमें वुलन मिलता है। वी गेट हनी एंड वैक्स फ्रॉम हनी बी हाइव, और बच्चों देखिए आपको एक यहाँ पर पिक्चर भी दिया गया है, ये हनी बी है, और ये हनी बी से बच्चों हमें इसका जो छत्ता रहता है इससे हमें शहद मिलता है, और बच्चों इसी से ही हमें ये वैक्स भी मिलती है। देन नेक्स्ट पैराग्राफ है बच्चों पेट्स वन। वी कीप कैट्स, डॉग्स, रैबिट्स, पैरट्स एंड पिजन्स एज पेट्स, और बच्चों जो कैट्स, डॉग, रैबिट्स और पैरट्स रहते हैं इन्हें हम घर में भी रखते हैं और इन्हें पालते हैं। पेट्स लिव विथ अस एज पार्ट ऑफ आवर फैमिली, और बच्चों ये छोटे छोटे जो बर्ड्स हैं वो हमारी फैमिली का एक पार्ट बन जाते हैं। वी कीप देम फॉर फन एंड सेफ्टी, और बच्चों इन्हें रखने से बच्चों हमें मज़ा भी आता है और ये हमारी सेफ्टी भी करते हैं। पैरट्स कैन कॉपी अ स्टॉकिंग, और बच्चों जो उसमें से पैरट रहता है, तोता रहता है, वो हमारे तरह ही बोलने की कॉपी करता है। डॉग्स गार्ड अवर होम्स फ्रॉम थीव्स, और बच्चों जो डॉग को हम यदि घर में पालते हैं तो वो हमारी चोरों से रक्षा करता है और हमें अलर्ट करता है। कैट्स कीप रैट्स अवे फ्रॉम आवर होम्स, और बच्चों जो बिल्ली रहती है वो घर में यदि हमारे चूहे होते हैं तो उन्हें खाकर बच्चों वो हमारे घर को सेव करती है।